السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى سامعین محترم آج الحمدللہ نماز تراویح میں قیام اللیل میں پونے 17 سپارے الحمدللہ ہو گئے ہیں الحمدللہ آج سورۃ طہٰ آدھا پارہ بنتا ہے 16 پارے کا اور پھر سورۃ الانبیاء ہے اور پھر سورۃ الحج ہے تو انشاءاللہ ہم اسی وقت میں سورۃ طہٰ کے بارے میں ہی انشاءاللہ اس کے مضامین سیکھیں گے اللہ رب العزت نے سورۃ طہٰ اس کے آیت نمبر 1 سے لے کر 4 تک قرآن کریم کے متعلق فرمایا ہے کہ قرآن تو ایک نصیحت ہے ما انزلنا علیک القرآن لتشقى الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض ایک آیت سے لے کر 4 آیت تک اللہ رب العزت نے قرآن کریم کو ایک نصیحت کہا ہے اور یقیناً یہ ایک نصیحت ہے اور پھر آیت نمبر 4 اور 8 میں اللہ رب العزت نے اپنی صفات قرآن کریم کی سورۃ طہٰ کی آیت نمبر 4 اور 8 میں رحمان کی صفات کیا ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے اور آیت نمبر 9 اور 36 میں اللہ رب العزت نے جناب موسیٰ علیہ السلام کو جب نبوت دی تو ان کا پہلا چکر جو کوہ طور پر ہوا تھا کس جگہ پر ہوا تھا کوہ طور پر جناب موسیٰ علیہ السلام کن کا موسیٰ علیہ السلام کا جو کوہ طور پر پہلا چکر لگا ان کا وہاں اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت عطا کی اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کیا ہے آیت نمبر 25 اور 28 میں اللہ رب العزت سے دعا کی جاتی ہے رب شرح لی صدری اللہ اکبر رب شرح لی صدری جناب موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہ دعا کی تھی کب کی جب اللہ رب العزت نے کہا موسیٰ جاؤ اور فرعون کو جا کر دعوت دو کہ تمہارا رب اور ہمارا رب اللہ ہے توحید کی دعوت دو تو اللہ رب العزت سے جناب موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی رب شرح لی صدری ویسر لی امری اے اللہ میرا سینہ کھول دے رب شرح لی صدری اشرح کا مطلب ہے کھولنا صدری میرا سینہ رب شرح لی اے اللہ میرا سینہ کھول دے ویسر لی امری اے اللہ میرے معاملات آسان کر دے وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي اللہ جی میری زبان کی گرہ کھول دو جسے میں دعوت دوں جس سے میں بات کروں فرعون کو دعوت دوں تو وہ میری زبان کو سمجھ سکے جناب موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں تھوڑی سی لکنت تھی تو پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور آج یہ رہنمائی ہے ان لوگوں کے لیے ان ماؤں بہنوں بیٹوں بزرگوں کے لیے بھائیوں کے لیے جوانوں کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پڑھنے میں دشواری ہوتی ہے کوئی قرآن کی آیت اور سورت یاد کریں حدیث یاد کریں دعا یاد کریں تو دعا یاد نہیں ہوتی ان کے لیے یہ نصیحت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے تو ہمیں بھی ہر لحظہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے رب شرح لی صدری اے اللہ میرا سینہ کھول دے میرا سینہ کھول دے جس کے سینے کو اللہ کھول دے پھر اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتی جناب موسیٰ علیہ آیت نمبر 37 اور آیت نمبر 41 اس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو دریا میں ڈالنا اور آل فرعون کا نکالنا اس کا تذکرہ کیا ہے تو بات سمجھ آئی ہے موسیٰ علیہ السلام کو کہا ڈالنا دریا میں اور آل فرعون کو وہاں سے نکالنا جناب موسیٰ علیہ السلام پچھلی آیات میں ہم پاروں میں یہ بات سیکھ چکے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی آسا اپنا ڈنڈا اپنی چھڑی زمین پر پھینکی ان جادوگروں کے جادووں کے سامنے تو وہ بڑا سا اژدہا بن گیا وہ کیا بن گیا اس نے وہ سارے
लकड़ियों के, छड़ियों के, बालों की रस्सियों के सांप जो बने हुए थे उन सबको निगल लिया। तो फिर दरबारे फिरौन में, दरबारे फिरौन में वो जो जादूगर आए हुए थे और वो लोग जो ये सारा मनाजरा और मंजर और मुकाबला देख रहे थे, मूसा अलैहिस्सलाम की दावत को सुन रहे थे और फिरौन लाजवाब हो रहा था, तो बड़े सारे लोग उस वक़्त जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह के लिए सजदे में गिर गए थे। बड़े सारे लोग फिरौन की, उसकी हुक्मरानी को छोड़कर, उसकी बादशाहत को छोड़कर अल्लाह के दर के राही बन गए, मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मिल गए। अब मूसा अलैहिस्सलाम उनको लेकर निकल पड़े, आगे दरिया आ गया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, मेरे बंदे तेरे हाथ में क्या है? कहा मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये आसा है। कहा इसको मारो इस पानी पर। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने दरिया के पानी पर मारा तो अल्लाह ताला ने बड़े बड़े उसमें ज़बरदस्त किस्म के रास्ते बना दिए, इतना ज़बरदस्त रास्ता बनाया और जो दाएँ और बाएँ पानी था उनको बड़ी बड़ी ऊँची चट्टानों के साथ खड़ा कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम आगे आगे थे, सबसे आगे थे, उससे गुज़रे और आपके पीछे जब गुज़रे थे वो कौन थे भला? वो लोग थे जो फिरौन को छोड़कर मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ईमान लेकर आए थे, जिन्होंने कहा था मूसा और मूसा के रब पर ईमान लाते हैं। किस पर ईमान लाते हैं? मूसा और मूसा के रब पर। तो ये दर हकीकत तो आले फिरौन थे ना, ये आले फिरौन थे। तो यहाँ अल्लाह ताला ने बयान किया है कि मूसा अलैहिस्सलाम को दरिया में डालना और आले फिरौन का दरिया से सही सलामत निकालना। तो ये उन्होंने मौजज़ा देखा कि वाकई ये समंदर दरिया था, यहाँ हर कोई गर्क हो जाता था, लेकिन हमारे लिए रास्ता बन गया, मूसा ने डंडा मारा तो रास्ता बन गया। फिर उन्होंने ये भी अपनी आँखों से मंजर देखा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिरौन और उसका लश्कर जब उस दरिया में आया तो अल्लाह ने पानी का हुक्म दिया चल पड़, तो पानी चला, फिरौन भी उसमें गर्क हुआ और उसके लश्कर भी उसमें तबाह बर्बाद हुए। तो ये बहुत बड़ा आंखों देखा मौजज़ा था। तो आयत नंबर 42 और 48 में फिरौन को दावत देने का हुक्म और अल्लाह ताला ने आदाब बतलाए अपने बंदे मूसा को कि दाई के आदाब कैसे होने चाहिए। आयत नंबर 51 और 52 में अल्लाह ताला ने दाई को फतवा लगाने से परहेज़ करने का हुक्म दिया। यह है मैं फतवाबाजी करना। आजकल जो भी लोग मिंबरों में हराब पर आते हैं, चंद एक निकाल कर, अक्सरियत वो है जो ज़रा ज़रा सी बात पर उसको कहते हैं तू भी काफिर है, तू भी बिदती है, तू भी जहन्नमी है, तू भी काफिर, तू फला, तू फला, तू फला। तो ये फतवेबाजियाँ ऐसे ही नहीं लगानी चाहिए। ये एक अलहदा हुक्म है, ये एक उलमा का काम है, ये मुफ्तियान का काम है। वो देखें उनकी खराबियाँ क्या हैं, उनकी इसलाह करें और फिर भी अगर उनमें दुरुस्तगी नहीं आती तो फिर कुरान और हदीस के मुताबिक उन पर कोई वो फतवा लगा सकते हैं। हर बंदा उठे और कहे वो फलां उसने नमाज नहीं पढ़ी वो काफिर हो गया, वो उसने ये काम किया उसने सूद खाया ये फलां हो गया वो हो गया। तो अल्लाह ताला ने दाई को फतवाबाजी से मना किया है आयत नंबर 51 और 52 में। तो दाई कैसा होना चाहिए वो हमने सूरत इब्राहिम में, सूरत नहल में सीखा है कि दाई ऐसा होना चाहिए कि उसकी जितनी भी दावत हो वो इतनी हुस्न अखलाक पर मुश्तमिल हो कि अगर उससे कोई झगड़ भी पड़े तब भी उसका हुस्न अखलाक गालिब आ जाए। अल्लाह अकबर। आयत नंबर 49 और 55 में अल्लाह ताला ने अपना तारुफ करवाया है। आयत नंबर 56 और 70 में मूसा अलैहिस्सलाम का जादूगरों से जो मुकाबला हुआ अल्लाह ने उसका तस्करा किया है। आयत नंबर 57, 63 और 64 में फिरौन के वजीरों ने मूसा अलैहिस्सलाम को अपना सियासी हरीफ करार देकर मुकाबला करना शुरू कर दिया, अल्लाह ताला ने यह तज़किरा किया है। आयत नंबर 71 और 76 में अल्लाह ताला ने फिरौन का ईमान लाने वाले जादूगरों के पाँव और हाथ काटना इसका तज़किरा किया है। अल्लाहु अकबर। आज इस्लाम कबूल करना मुसलमान भाइयों, बेटों, बुज़ुर्गों, आज इस्लाम कबूल करना अल्लाह की कसम बड़ा आसान है, बहुत ही आसान है। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से जो लोग, मूसा अलैहि फिरौन की कौम में से
جو لوگ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تو فرعون چونکہ بڑا ظالم اور جابر بادشاہ تھا، خود کو رب کہتا تھا نعوذ باللہ، تو اس نے ایسے کیا ان لوگوں کو پکڑا اور پکڑ کر ان کے ہاتھ بھی کاٹ دیے، ان کے پاؤں بھی کاٹ دیے، اس لیے کہ وہ اپنے رب پر اور موسیٰ پر، موسیٰ اور موسیٰ کے رب پر ایمان لائے تھے۔ کتنی کتنی پہلی قومیں، ایک دن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے ساتھ، اللہ تعالیٰ دعا کرے ہم سب کو اپنا گھر دکھلائے، ہم بھی وہاں عمرہ کریں، طواف کریں، حج کریں، یہ سعادت اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عطا کرے، اور ہم ان تمام جگہوں کو دیکھیں جہاں جناب ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام نے جن جگہوں کو بنایا ہے، اور پھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں دن اور رات گزارے ہیں، دعوت دی ہے، وہاں زندگی گزاری ہے، کبھی مسجد نبوی کے نظارے کریں، کبھی بیت اللہ کے نظارے کریں، دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے مقدر میں بھی اس خوش نصیبی کو لکھ دے، اور جو پہلے جا چکے اللہ ان کو دوبارہ وہاں جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بیت اللہ کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے تھے، مرزا صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، تو جناب سیدنا حضرت ابو دردا، غالباً حضرت ابو دردا، کیا نام تھا صحابی کا؟ حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، غالباً یہی صحابی ہیں، انہوں نے آ کر کہا اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، اب تو ان کافروں نے، مشرکوں نے بہت زیادہ ظلم کی انتہا کر دی ہے، بہت زیادہ ظلم کی انتہا کر دیا، اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے اور ان ظالموں سے ہماری جان چھوٹ جائے، جو بھی ہم میں سے مسلمان ہوتا ہے، جو بھی اسلام قبول کرتا ہے، اس پر ظلم اور بربریت کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں۔ تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو دردا، اللہ اکبر، کہا تم سے پہلی قوموں میں کوئی بندہ مسلمان ہوتا، اللہ کے دین کی دعوت کو قبول کرتا، اللہ کی توحید کو قبول کرتا، تو اس کو زمین میں گاڑ دیا جاتا لوہے کی کنگھیوں سے، اس کے سارے جسم سے ماس کو، گوشت کو نوچ لیا جاتا تھا، وہ مسلمان اپنے جسم سے سارے گوشت کو نچوا لیتا تھا، لیکن وہ اسلام کو چھوڑتا نہیں تھا، اللہ پر ایمان لانے سے وہ انکار نہیں کرتا تھا، یہ سارے ظلم اور بربریت وہ قبول کر لیتا تھا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے پہلے لوگوں میں کوئی بندہ اللہ اور اس وقت کے نبی پر ایمان لاتا، اسے زمین میں گاڑ کر لوہے کی یاری سے سر کے درمیان سے لے کر پاؤں تک اس کے دو حصے کر دیے جاتے تھے، اس کو چیر دیا جاتا تھا، کاٹ دیا جاتا تھا، وہ چروا لیتا، خود کو کٹوا لیتا، لیکن وہ اللہ پر ایمان کا انکار نہ کرتا تھا۔ اللہ، آج تو اسلام بڑا ہی آسان ہے۔ تو یہاں جناب موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والوں کا، فرعون نے، وہ جادوگر جو موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے، موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئے، تو فرعون نے یہ کیا کہ ان کے پاؤں اور ان کے ہاتھ کاٹ دیے۔ اللہ اکبر۔ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 77 اور 79 میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی ہجرت اور فرعون کا غرق ہونا اسی دریا میں، اس کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے۔ آیت نمبر 85 اور 97 میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی گاؤ پرستی اور اس کی سزا، بت پرستی، وہ میں نے پیچھے بھی بتایا تھا، یہ قرآن کریم میں بار بار اللہ تعالیٰ نے بیانات کیے ہیں، اور اس لیے بیان کیے ہیں کہ کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو، لوگ سمجھتے رہیں اور اللہ کے دین کی دعوت کو سمجھتے رہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ واقعات اور قصص اس لیے بیان کیے ہیں تاکہ مسلمانوں کو پتہ چلتا رہے کہ تکلیفیں اور آزمائشیں جو بھی اللہ پر ایمان لاتا ہے اس پر ضرور آتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو انہوں نے کیا کیا، جب انہوں نے دیکھ لیا کہ آل فرعون کو اور فرعون کو اللہ تعالیٰ نے غرق کر دیا، اپنی آنکھوں سے دیکھا، پھر آگے آئے، تو جناب موسیٰ علیہ السلام طور پہاڑ پر اللہ سے ملاقات کے لیے گئے،
पीछे जनाब हारून अलैहिस्सलाम को ज़िम्मेदारी दे गए कि मेरी कौम को बचा कर रखना और इनको तौहीद पर रखना, अल्लाह की नाफरमानी ना करें। तो वहाँ एक सामरी जादूगर था, अल्लाह ताला ने उसका तज़किरा कुरान में किया है। क्या नाम था उसका? सामरी। व अज़ल्लाहुमुस्सामरी फरजा मूसा इला कौमिही ग़ज़बान आसिफा। तो सामरी जादूगर ने ऐसे किया, जहाँ से लश्कर गुजर कर आए थे ना ये लोग जो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए, जहाँ जहाँ से ये चल कर आए थे, इनके घोड़ों की सुम्मों के नीचे, घोड़ों की कदमों के नीचे जो मट्टी थी उस मट्टी को लिया और पूरे काफले के लोगों से सोना इकट्ठा किया। सोने को मट्टी को आपस में मिक्स करके उसने एक बछड़ा बनाया गाय की शक्ल का, और पीछे से जब उसको आवाज़ देता तो आगे से गाय जैसी बांग करके आवाज़ निकालता। तो कहता देखो ये कितना बड़ा मौजज़ा है। तो आजकल जिस तरह के कमज़ोर ईमान वाले मुसलमान हैं, कोई भी ऐसी चीज़ देख लें, किसी को भी देख लें, तो फौरन वो अल्लाह पर ईमान छोड़कर उस बंदे पर ज़्यादा यकीन शुरू कर देते हैं। हत्ता कि ये तवीज़ क्या है, अगर तवीज़ इतना कारगर होता तो यहाँ इसमें एक आयत करीमा और एक लफ्ज़ लिखकर लोगों को इससे शफा मिलती है, तो अगर तवीज़ इतना ही कारगर होता तो अल्लाह की कसम हम पूरे कुरान का तवीज़ बना लेते। कुरान तो पूरा है ना, कितनी आयात, हज़ारों आयात पर मुश्तमिल है। तो जब ईमान डगमगाता है तो एक तवीज़ पर भी इंसान कमज़ोर हो जाता है। तो उन्होंने तो बछड़ा देखा और उस पर ईमान ले आए, तो उसका अल्लाह ताला ने तज़किरा किया है कि बनी इसराइल की गाँव परस्ती और उनकी फिर अल्लाह ताला ने सज़ा भी रखी थी। और जानते हो सज़ा क्या थी? सज़ा अल्लाह ताला ने ये दी उनको, अल्लाहु अकबर, मूसा अलैहिस्सलाम से कहा अब इस कौम को कहो ये तलवारों से एक दूसरों को अब कत्ल करें, लड़ाई करें। इतने बड़ा इन्होंने जुर्म और गुनाह किया, अल्लाह का शरीक बना लिया है। जिस रब ने दरिया से बचाया, फिरौन से बचाया, उसकी फौजों से, उसके लश्करों से बचाया, ये इसके बावजूद ये सारी नेमते इनाम ये मौजज़े देकर भी ये अपने रब पर ईमान नहीं रखा, इन्होंने इस बछड़े पर आ गए हैं। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको ये सज़ा दी। सूरह ताहा की आयत नंबर 100 और 112 में क़यामत के अल्लाह ताला ने हालात बयान किए हैं। ताहा की आयत नंबर 114 में अल्लाह ताला ने इल्म में इजाफ़े की दुआ बयान की है, वक़ुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, वक़ुर रब्बी ज़िदनी इल्मा। जो बंदा चाहता है कि उसे इल्म हासिल करना है, वो चाहता है अल्लाह ताला मुझे और ज़्यादा इल्म अता करे, या वो समझता है मेरा हाफ़िज़ा कमज़ोर है, फिर उसे चाहिए अल्लाह ताला से कसरत से दुआ करता रहे, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा फरमा। ये आयत नंबर 114 है सूरह ताहा की। अल्लाहु अकबर। आयत नंबर 116 और 123 में आदम अलैहिस्सलाम का जन्नत में दाखिल होना और जन्नत से बाहर निकलना, इसका अल्लाह ताला ने तज़किरा किया है। आयत नंबर 115 में आदम अलैहिस्सलाम की गलती अज़म के साथ नहीं थी बल्कि भूल का सबब बनी थी, अल्लाह ताला ने इसका तज़किरा किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन मजामीन को, आयात को समझने की तौफीक अता फरमाए। और फिर अल्लाह ताला ने आयत नंबर 124 में और 128 में उन लोगों का तज़किरा किया है जो ज़िक्र इलाही से मुंह मोड़ने वाले हैं। अल्लाह कहते हैं उनकी दुनिया भी ख़राब है और उनकी आखरत भी ख़राब है। फरमाया वमन अअरदा अन ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन ज़ंका, जो मेरे ज़िक्र से, आयात से, नसीहत से मुँह फेरेगा, फ़इन्ना लहू मईशतन ज़ंका, अल्लाह कहते हैं हम उसकी ज़िंदगी को, मईशत को, कारोबार को, माल दौलत दुनिया को, ज़ंका हम तंग कर देंगे। मनहशुरुहू यौमल क़ियामति अअमा, और दुनिया में तो हम उनको, उनकी ज़िंदगी को तंग कर देंगे, और क़यामत के दिन जब हम उनको उठाएँगे आँखें नहीं साथ देंगी, अंधे, और अल्लाह अकबर, अंधे होंगे, बे आँखों वाले होंगे। और आयत नंबर 130 और 32 में अल्लाह ताला ने कहा है दुनियावी मता, दुनियावी माल और मता, इसकी तरफ मत देखो, ये तो आरजी है, अन करीब ख़त्म होने वाली है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको कुरान और सुन्नत की बातों को सुनकर इस पर अमल पिरा होने की तौफीक अता फरमाए। इलाही
इस किताब क़ुरान करीम के साथ। ऐ अल्लाह हमारे बीमारों को शिफाए कामला अजला अता फरमा। अल्लाह तूने ख़ुद कुरान में कहा है ये कुरान शिफा है। अल्लाह इसकी एक एक सूरत, एक एक हरफ, एक एक आयत शिफा है। अल्लाह हमारे बीमारों को शिफाए कामला अजला अता फरमा। अल्लाह हमारे बीमारों को शिफाए कामला अजला अता फरमा। अल्लाह हमारे बीमारों को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। अल्लाह हमारे जो फौत शुदगान हैं, अल्लाह हमारे हमसाए हैं, अजीज़ व अक़ारब हैं, महल्लेदार हैं, अल्लाह तो उनकी कब्रों को मुनव्वर फरमा। अल्लाह तो उनकी कब्रों को वसी व अरीज़ फरमा। अल्लाह उनके लिए जन्नत का बिस्तर और लिबास नाज़िल फरमा। अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत के बाग़ों में से बाग बना। अल्लाह जो बेरोज़गार हैं, अल्लाह उनके लिए रिज़्क़े हलाल का इंतज़ाम फरमा दे। अल्लाह हमारे वो बेटे और भाई, अल्लाह हमारे वो बेटे और भाई जो दियारे गैर में हैं, अल्लाह मुसाफिर हैं, रिज़्क़े हलाल की तलाश में गए हुए हैं, अल्लाह तो उनके मामलात आसान फरमा दे। अल्लाह उनके तनाज़ल के, अल्लाह उनके कफालत के, अल्लाह उनके हकामों के, अल्लाह उनके जितने भी मामलात हैं, अल्लाह उनके रिज़्क़ के मामलात आसान कर दे। अल्लाह उनका अपने घरों में बहन भाइयों के पास आना, बीवी बच्चों के पास आना, वालदैन के पास आना, अल्लाह इस सफ़र को उनके लिए आसान बना दे। अल्लाह बे औलाद जोड़ों को अल्लाह तो औलाद जैसी नेमत नवाज दे। अल्लाह उनके आंगनों को खुशियों खुशियों से भर दे। अल्लाह बे औलाद जोड़ों के दामन खुशियों से भर दे। अल्लाह रमज़ान की हर रात तो अपने बंदों को जहन्नम से आज़ादियाँ देता है। अल्लाह हम भी तेरे बंदे हैं। अल्लाह बेशक हम बड़े ही गुनाहगार हैं। अल्लाह हम तेरे नाफरमान हैं। अल्लाह अपनी हिम्मत और इस्तेआत के मुताबिक हम इबादत भी करते हैं, तुझसे इल्तिजा भी करते हैं। अल्लाह हमारा यकीन और तवक्कल है, तेरे अलावा कोई भी मुआफ़ करने वाला नहीं है। और अल्लाह तू अपने बंदों के हाथों को खाली दामन नहीं लुटाता। अल्लाह तेरी ये शान है, तू बादशाह है, शहनशाह है, रब्बे अजीम और रब्बे अरशे अजीम का रब है तू। अल्लाह तू बड़ा ही करीम है, बड़ा ही रहमान है, अल्लाह बड़ा ही वदूद है, अपने बंदों से बेपनाह मोहब्बत करने वाला है। अल्लाह बेशक हम बड़े ही गुनाहगार हैं, अल्लाह तेरे बंदे हैं। अल्लाह तू हमें जहन्नम से आज़ादी अता फरमा दे। अल्लाह तू हमें भी उन खुश नसीबों में शामिल फरमा दे जिनको जहन्नम से आज़ादी देता है। अल्लाह रमज़ान की हर रात तो अपने बंदों को जहन्नम से आज़ादियाँ देता है। अल्लाह तू हमें भी उनमें शामिल फरमा ले। अल्लाह हमें भी जहन्नम से आज़ादी अता फरमा। अल्लाह हमें भी जहन्नम से आज़ादी अता फरमा। अल्लाह हमें भी जहन्नम से आज़ादी अता फरमा। अल्लाह हमारे वालिदैन को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। अल्लाह उनकी ज़िंदगियों का साया देर तक हमारे सर पर रख दे। अल्लाह उनकी खुशियाँ हमें अता फरमा। अल्लाह हमारे वालिदैन और अल्लाह हमारे अज़ीज़ो क़ारब की खुशियाँ हमें अता फरमा। अल्लाह हमारी औलादों को नेक और साले बना दे। अल्लाह तेरे सामने सजदे और रुकू करने वाले बन जाएं। अल्लाह तेरे सामने खड़े होकर गिड़गड़ाने वाले बन जाएं। अल्लाह हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक बना दे। अल्लाह हमें और हमारी औलादों को, अल्लाह हम सबको जितने भी यहाँ जमा हैं, अल्लाह हमें मुआशरे की बुराइयों से महफूज फरमा ले। अल्लाह हमें नेक और साले आमाल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें गीबत से, चुगली से, फराड से, धोखे से, अल्लाह बद शिकनी और बदअहदी से हमें महफूज फरमा। अल्लाह हमें जिंदा रख दीन पर, दीन इस्लाम पर, मौत दे तो शहादत जैसी अजीम मौत अता फरमा। सुबहानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला